तो आप सबका स्वागत है मेरे चैनल विकी सिन्हा ब्लॉग्स में। तो आज मैं एक और नई वीडियो के साथ आया जिसमें आज मैं बताने वाला हूँ S1 Pro जो मेरी ओला है उसमें कुछ इश्यूज आ रहे हैं, तो उसके बारे में। तो मेनली जो इसका अगर मैं किलोमीटर की बात बता दूं तो ये लगभग 14,000 समथिंग चल चुकी है। और ये कुछ इसका रिव्यू ओवरव्यू है जो कि आप देख सकते हैं कि कहीं भी कुछ भी ऐसा कुछ डैमेज नहीं है जहां से कि जो इसका प्रॉब्लम है वो फेस आउट हो। तो मैं इसका किलोमीटर भी आपको दिखा देता हूँ ऑन करके कि कितना ये अभी तक चला है। तो ये आप देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है और इसका जो किलोमीटर 14,431 किलोमीटर ये अभी तक चली है। तो इसमें जो मेनली जो इशू आ रहा है वो आ रहा है इसके मोटर से, मतलब कि इसकी जो मोटर है उसकी साउंड वगैरह, इसको मैंने वॉश वगैरह भी कर लिया बट उसके बाद भी साउंड आ रहा है। अगर मैं इसको हाथ से घुमाऊं तो हाथ से घुमाने पे इतना साउंड पता चल नहीं रहा। आप देख सकते हो मैंने डबल स्टैंड पे लगा रखी है इसको और घुमाने पे पता चल नहीं रहा कि क्या इसमें आवाज है। तो मतलब इसमें कुछ भी ऐसा इंटरनली इसका मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। आपको मैं ऑन करके भी दिखा देता हूँ। मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। इसका जो साइड स्टैंड है पहले उसको उठाना पड़ता है, देन अब दिखाता हूँ कि इसमें क्या इश्यू आ रहा है। तो ये आप देख सकते हैं ये मैंने ऑन कर दिया और इसका जो मोटर है उसमें से साउंड आ रहा है। आपको इसमें क्लियरली सुनाई दे रहा नहीं दे रहा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखना आप, मैंने यहाँ पर माइक रख दी है और ये आप मतलब इसमें जो साउंड है वो लगभग ऐसा लग रहा है जैसे कोई ऑटो रिक्शा या फिर इसमें किसी ने साइलेंसर फिट करवा दिया है कि ऐसा कुछ साउंड आ रहा है। इसके लिए मैंने सर्विस सेंटर बात करी है, वो इसकी वारंटी में ये चीज रिप्लेस करेंगे बट अभी थोड़ा सा उनको टाइम मिल नहीं रहा, काफी सारे स्कूटर्स आ रखे हैं। तो उस वजह से मेरी बातचीत हुई है तो वो लगभग मोटर वगैरह ही इसका रिप्लेस होगा। तो इसमें जो मेनली जो इशू आया है वो मोटर का ही आया। तो लगभग मैंने मोटर खराब में भी लगभग मैंने 2,000 के आसपास किलोमीटर चला दिया है। इवन अगर इसका मैं स्पोर्ट्स मोड अगर ऑन करता हूँ तो उसमें तो और काफी ही ज्यादा साउंड इसमें आता है, जैसे कि कोई ऑटो रिक्शा चला रहा हो वैसा कुछ साउंड आता है। तो इस चीज पे थोड़ा सा क्वालिटी पे ओला को ध्यान देना चाहिए। बाकी प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, जो चीजें हैं वो बहुत अच्छी है, सर्विसिंग और थोड़ा सा इन सब चीजों से थोड़ा सा फर्क पड़ रहा है। तो मोटर चेंज होने के बाद कैसे क्या रहता है वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा। तो ये थी मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना भूलें, सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही आपको वीडियो मिलती रहेगी मेरे चैनल पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोस।